الحمد الحمد لله لله الحمد الحمد لله لله رب رب العالمين العالمين والعاقبة والعاقبة للمتقين للمتقين والصلاة والصلاة والسلام والسلام على على سيد سيد المرسلين المرسلين وعلى وعلى آله آله وأصحابه وأصحابه أجمعين. أجمعين. أما أما بعد، بعد، فأعوذ فأعوذ بالله بالله من من الشيطان الشيطان الرجيم. الرجيم. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. قل قل هل هل يستوي يستوي الذين الذين يعلمون يعلمون والذين والذين لا لا يعلمون؟ يعلمون؟ صدق صدق الله الله مولانا مولانا العظيم العظيم وبلغنا وبلغنا رسوله رسوله النبي النبي الأمين الأمين الكريم. الكريم. كلمة كلمة پڑھیں پڑھیں بلند بلند آواز آواز سے، سے اشهد اشهد ان ان لا لا إله إله إلا إلا الله الله واشهد واشهد ان ان محمد محمد عبده عبده ورسوله ورسوله عبده ورسوله. ایک مرتبہ اور پڑھیے دل کے ساتھ، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. کلمہ شہادت کے لیے کوئی کہے یا خود سے پڑھیں، لیکن جب بھی پڑھیں مکمل اخلاص کے ساتھ پڑھیں. اس کی بڑی فضیلت ہے، بڑی فضیلت ہے. یہ ہماری اور آپ کی مغفرت کا سامان ہے. روایت میں ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، مالک میں وہ ترازو دیکھنا چاہتا ہوں، عربی میں اس کو میزان کہتے ہیں، جس پہ بندوں کے اعمال تولے جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے پردے ہٹا دیے. انہوں نے جب ترازو دیکھا، وہ میزان جس پہ ہمارے اور آپ کے سب کے اعمال تولے جانے ہیں، تو اتنا بڑا تھا کہ ساتوں زمینیں اور ساتوں آسمان ان میں سما سکتے ہیں. حضرت داؤد علیہ السلام نے عرض کیا، یا اللہ، آپ بے ہوش ہو گئے. اس کو دیکھ کر بے ہوش ہو گئے. جب ہوش میں آپ آئے تو کہا، یا اللہ، اتنے بڑے پرڑے کو نیکیوں سے کیسے بنا جا سکتا ہے؟ رب نے فرمایا، میں چاہوں گا تو بندے کے کلمہ شہادت کی نیکی سے پورے پرڑے کو بھر دوں گا. اس لیے میں نے کہا دل کے ساتھ پڑھیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کتنے طلبہ کی دستار بندی ہے. پندرہ علماء اور 28 قراء، 7 حفاظ، ادارے نے یہ آپ کے حوالے کیا ہے. آسان کام نہیں ہوتا ہے حافظ قرآن بننا بھی، کبھی آپ سوچیں یا عالم بننا یا قاری بننا. ایک ایک آیت کو 10 دفعہ نہیں، ذہن تھوڑا کمزور ہوتا ہے تو 30 مرتبہ ایک ایک آیت کی ضرب لگانا پڑتی ہے، تب جا کر وہ آیت سینے میں محفوظ ہوتی ہے. ہماری قوم تو پورے ہفتے میں جمعے کی نماز پڑھ کے یہ سمجھتی ہے کہ ہم نے حق ادا کر دیا. لیکن آپ مدرسے میں آ جاؤ صبح کو 5 بجے، اذان فجر سے پہلے ہی یہاں اساتذہ بھی بیدار ہو جاتے ہیں اور ان کے طلبہ بھی بیدار ہو جاتے ہیں. کسی بھی وقت آؤ، یہاں قرآن شریف کی تلاوت ملے گی آپ. کسی بھی وقت آ جاؤ. اس لیے میں کہتا ہوں میرے ساتھیوں، ان اداروں کی اہمیت سمجھو. اور میں سلام کروں گا محمد آباد والوں کو کہ انہوں نے جب سے ادارے کی خدمت کا فریضہ انجام دیا ہے، تب سے لے کر آج تک جس طرح سے محبتوں کا مظاہرہ کر رہے تھے، ویسے ہی انشاءاللہ آئندہ بھی جاری رہے گا. تبھی تو فصلیں نکلتی رہیں گی یہاں سے. علم، اللہ نے فیصلہ فرما دیا، کہتا ہے کہ علم والے، میرے رب کا فرمان ہے، علم والے اور وہ جن کے پاس علم نہیں، دونوں برابر نہیں ہیں. ارے اندھیرا اور اجالا برابر ہو سکتا ہے؟ بولیے تو جہالت اور علم برابر کیسے؟ علم تو اجالا ہے، نور ہے، پھر کاش ہے. جہاں اجالا ہوگا وہاں اندھیرا نہیں ہوگا. اس لیے جہاں علم ہوگا وہاں جہالت نہیں. اور یاد رکھیں، جب تک ہماری قوم میں جہالت رہے گی، غلامی کی زنجیریں ہمارے پیروں میں رہیں گی. جس دن ہماری نسلوں کے ہاتھوں میں صحیح معنی میں قلم آ گئے، انشاءاللہ ہم لوگ سکون کے ساتھ اپنی زندگی گزار گے. اس لیے علم کی طرف توجہ دو. مہریرہ مطہرہ کے بزرگوں نے نعرہ دیا، آدھی روٹی کھاؤ، بچوں کو پڑھاؤ. آج یہ من بنا کے لے جاؤ کہ مالک نے جو دیا ہے اس سرمایہ کو،
मजीद सरमाया बनाए ना बनाए उसके जरिए वो अलग बहस है, मगर हम बहरहाल उस सरमाए को अपनी नस्लों की तालीम के लिए खर्च करेंगे, अपने बच्चों के बेहतर भविष्य के लिए, अच्छे मुस्तकबिल के लिए उस पैसे को खर्च करेंगे ताकि हमारी कौम से जहालत का अंधेरा दूर हो। इल्म के लिए मेहनत तो करो, वो कैसा सुनहरा दौर था कि जब घर के माहौल में इल्म ऐसा रच बस गया था कि मर्द तो मर्द हैं, औरतें भी अपने वक्त की अजीम आलिमा और अजीम फकीहा हुआ करती मर्द तो मर्द हैं। ये इमाम अलाउद्दीन समरकंदी हैं, समरकंद के नाबगए रोजगार मर जाए उलमा व फुकहा अपनी अपने अहद में चौटी के बेहतरीन जबरदस्त फकीह, तरबियत ऐसी की अपने घर में कि जो किताब आपने लिखी जिसका नाम था तुहफतुल फुकहा, जो बड़े बड़े मुफ्तियाने किराम उलमाए किराम को भी बासानी समझ में नहीं आती थी, दीगर किताबों का सहारा लेना पड़ता था, चूंकि बहुत मजबूत और बहुत मुख्तसर मगर जामे किताब की बड़ी गहराई और गिराई लिए हुए थी। तरबियत का असर और घर के माहौल का असर ये होता है। उनकी बेटी जिसका नाम था फातिमा, उसने पूरी किताब समझ भी ली और पूरी किताब अल्लाह की तौफीक से अपने सीने में महफूज भी कर ली, पूरी किताब की हाफिजा हो गई। सुभान अल्लाह। क्या हम ये माहौल नहीं बना सकते अपने घरों में कि हर घर को मदरसा बना दें? घर में दिन का आगाज हो तो तिलावत कुरान के साथ, और बाद नमाज ईशा जब अपनी अपनी ख्वाबगाहों में जाएं, मर्द हो या औरत, बच्चे हो या बूढ़े, तो सूरे मुल्क की तिलावत हो, सारे लोग बैठे एक घर का मिंबर पढ़े। मिसाल के तौर पे माँ है तो माँ सूरे मुल्क पढ़े बुलंद आवाज से, घर के बेटी बेटा बैठ करके सुने, शोहर भी बैठ करके सुने, उसी घर में बाप रहता वो भी बैठ करके सुने। काश हर घर में ऐसा माहौल हो जाए, दीनी किताबों का दर्स भी हर घर में हो। लामा अब्दुल मुस्तफा आजमी अलैह रहमा बड़ी आसान जबान में उन्होंने उर्दू की किताबें लिखी हैं। कम खानदा हजरात जो हैं जिनके पास ज्यादा नॉलेज नहीं है वो वही किताबें पढ़ें, घर में दर्स हो घर में, तो हर घर जब मदरसा बन जाएगा ना, तो जो मुखालिफीन है उनके समझ आ जाएगी बात कि मदरसों को खत्म नहीं किया जा सकता, हर घर में अहले हक ने मदरसे कायम कर लिए हैं। इमाम अलाउद्दीन समरकंदी ने अपनी बेटी को पूरी किताब याद करा दी और वो अजीम फकीहा, उनके बारे में मिलता है कि खुरासान के बादशाह ने, खुरासान के खलीफा ने, उस वक्त का जो खलीफा था, जो वजीर आजम था हमारी और आपकी लैंग्वेज में, उसने निकाह का पैगाम भेजा और उसने ये कहा कि मैं चाहता हूँ आपकी बेटी से मेरा अक्त हो जाए, निकाह हो जाए, तख्ते शाही जिसके पास है, सल्तनत जिसके पास है, ताज जिसके पास है, तख्त जिसके पास है, वो भी इल्म की कदर जानता है कि इनकी बेटी से निकाह का मकसद मेरा कुछ और नहीं सिवाय इसके कि इनकी बेटी एक बेहतरीन आलिमा है, बेहतरीन फकीहा है, इसलिए मैंने निकाह का काम भेजा। इमाम अलाउद्दीन समरकंदी रहिमहुल्लाह ने वो निकाह का पैगाम ठुकरा दिया, कहा बेटी आलिमा है तो शौहर भी इसका आलिमा ही होना, आलिम होना चाहिए। दौलत की बुनियाद पर अपनी बेटी का रिश्ता मैं एक जाहिल के हाथों से नहीं कर सकता, दौलत होना अलग बात है, इल्म होना अलग बात है। आपने जो कहा उसको दो मिसरों में सुन लो कि आपके सर पे जो ये ताजे हशम रखा है, हम फकीरों ने इसे जेरे कदम रखा है। यहाँ से एक सीख मिलती है हमें और आपको भी कि जब अपनी बेटियों का रिश्ता करें या बेटों का रिश्ता करें, दुनिया बाद में देखें, पहले दीन देखें। जो लोग सिर्फ दुनिया देखते हैं बाद में वो रोटियों को तरस जाते हैं, कोई पूछने वाला नहीं होता उन्हें। हाँ, इसलिए किसी की 10,000 सैलरी है लेकिन हलाल रोजी खाता है, पाकीजा रोजी खाता है, अपना खून पसीना बना करके बहाता है, किसी का हक नहीं मारा, पंच वक्ता नमाजी, अकीदा सही रखता है, तो वो उस 50,000 सैलरी वाले से बेहतर है जो नशा करता है और उल्टे सीधे शौक में पड़ा हुआ, उससे बेहतर है 10,000 वाला। इसलिए कि 50,000 वाला तेरी बेटी को वो सुकून नहीं दे सकता जो हलाल रोजी खाने वाला 10,000 वाला दे देगा। निकाह को आसान करो और निकाह करते वक्त पहले दीन देखो, दीन को मुकद्दम रखो। इमाम अलाउद्दीन समरकंदी ने कहा खलीफा का रिश्ता मुझे नहीं चाहिए, ठुकरा दिया रिश्ता,
बड़े बड़े फरमा रवाओं के रिश्ते उनकी चौखट की तहलीज तक आए, दम तोड़ गए, नहीं कबूल किया रिश्ता आपने। आपके एक शागिर्द हैं जिनका नाम है इमाम कासानी, उनका भी रिश्ता आया, आपने वो रिश्ता रद्द नहीं किया, लेकिन रिश्ता मंजूर करने के लिए एक बात कही और कहा बेटा तुम्हारा रिश्ता मंजूर है, लेकिन तुम मेरी किताब तोहफतुल फुकहा की शरा लिखो, मुझे ये समझ आना चाहिए कि तुमने मेरी किताब समझ ली और किस हद तक समझी, उसकी डिटेल लिखो, उस किताब की शरा लिखो। इमाम अलाउद्दीन कासानी ने उस किताब की शरा लिखना शुरू की तो एक जिल्द नहीं कई जिल्दें आपने लिख दी और उस शरा का नाम है बदाइउस्सनाए, जो फुकहाए अहनाफ की आंखों का सुरमा है। और सिर्फ हनफी हजरात नहीं, दीगर मसालिक के उलमा फुकहा भी उससे इस्तिफादा करते हैं। ये बदाइउस्सनाए ऐसा अजीम इल्मी और फिकही शाहकार है कि अल्लामा शामी जैसे अजीम फकी ने कहा कि मुझे इस किताब की नजीर बहुत कम नजर आती है। जब शागिर्द ने ये किताब पेश की, उस्ताद इमाम अलाउद्दीन समरकंदी ने रिश्ता मंजूर कर लिया और अपनी बेटी का निकाह अपने शागिर्द इमाम कासानी से कर दिया। बोलिए निकाह का जरिया क्या बना? ऊंचा बोलिए इल्म बना। जोर से बोलिए क्या बना? आवाज आए क्या? और सुनो मेरे साथियों, कितनी दफा ऐसा होता कि जब कोई सवाल उनकी बारगाह में आता तो जवाब सिर्फ शौहर नहीं दिया करते थे, बल्कि जवाब कई मरतबा उनकी बीवी दिया करती थी। और सवाल जब फतवा जाता तो उसके नीचे लिखा हुआ होता था इमाम कासानी का नाम और उसके नीचे उनकी ज़ौजा फातिमा का नाम भी लिखा हुआ। क्या हम ऐसा माहौल नहीं बना सकते महमदाबाद वालों? अपने घरों में अच्छी तरबियत करें। आज हमारी कौम की कितनी बेटियां हैं जो इर्तेदाद के रास्ते पर जा रही हैं। आप मेरा इशारा समझ रहे होंगे, कितनी बेटियां हैं माज़ अल्लाह जो लव रेप का शिकार हो गई, हमारे हाथों से निकल गई वो। उसका रीजन ये है कि घर में उन्हें बुनियादी मालूमात फराहम नहीं की गई, उनको अकाइद से आगाही नहीं दी गई। सबसे ज्यादा जरूरी है कि हम अपने बच्चे जैसे ही होशियार होने लगे, शूर आने लगे, उनको दीनी फिक्र से आगाह कर दें। ये हमारी और आपकी सबकी जिम्मेदारी है। इल्म अल्लाह अकबर, ऐसा ज़ौक, कैसे कैसे उलमा और फुकहा गुजरे हैं, कैसे कैसे मुहद्दिसीन। ये इमाम अबू ज़ुरआ हैं, इमाम अबू ज़ुरआ अल मुतवफ़ा 264 हिजरी, 200 हिजरी में आप पैदा हुए, सिर्फ 64 साल की जिंदगी गुजारी। साथियों, इल्म की कदर करो, नाम इल्म से जिंदा रहता है। 264 साल यानी तकरीबन 1200 साल गुजर चुके, मगर आज भी उनका जिक्र जिंदा, उनका तस्करा जिंदा, किताबों में उनके जिक्र की महक जिंदा मौजूद। क्यों? इल्म की वजह से। इल्म से नाम जिंदा रहता है मेरे भाइयों। 64 साल की जिंदगी गुजारी और कैसी प्यारी जिंदगी। 1,00,000 अहादीस तो इमाम अबू ज़ुरआ को इस तरह से जबानी याद थी जैसे हमें और आपको कुल हुवल्लाह शरीफ याद है। कितनी हदीसें? आवाज आए जरा पीछे से, सारे लोग बोले कितनी हदीसें? ऊंचा बोलिए कितनी? 1,00,000। तवज्जो फरमाइए, 1,00,000। आज किसी को 100-200 हदीसें याद हो जाए, वो तकरीर में आके सुना दे तो इश्तिहार में उसके नाम के साथ लिखा हुआ था हाफिज हदीस कसीरा, जबकि कलीला भी नहीं है हम जैसे लोग के साथ लिख देते हैं लोग। और वहां 1,00,000 हजरत, 1,00,000 तो इस तरह जैसे कुल हुवल्लाह शरीफ। क्या मतलब है इसका? यानी कुल हुवल्लाह शरीफ को ख्वाब में भी पढ़ोगे ना तो मुतशावा नहीं लगेगा, जैसे यूसी गुमुल्ला में लग जाता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। 17-18 मेहराबे मेरी भी हो गए अल्हम्दुलिल्लाह, अब तो खैर नहीं लगता है, लेकिन शुरू की 4-5 मेहराबों में तो जब पढ़ते थे तो लग जाता कुरान शरीफ। लेकिन कुल हुवल्लाह शरीफ में किसी को नहीं लगता हजरत? बोलो लगता आप लोगों को? मुतशाबा तलफ्फुज की गलती हो सकती है। इमाम अबू ज़ुरआ को बाबा 1,00,000 ऐसे याद थी जैसे हमें और आपको कुल हुवल्लाह शरीफ। वाह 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 वाह, कैसर भाई। और सिर्फ ये सिर्फ उनको मतन नहीं, सनद हम लोग तो तुम्हें जब सुनाते क्या सुनाते हैं, अन अबी हुरैरा قال قال رسول الله, अन अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास قال قال رسول الله, अन अब्दुल्लाह इब्ने उमर قال قال رسول الله। यानी मरकजी रावी का नाम ले देते हैं, फिर हुजूर का, और उसके बाद हुजूर का फरमान सुना देते हैं। अजमल भाई
कई दफा तो हम मरकजी रावी का भी नाम पता नहीं होता, जबकि ये तो जरूरी होना चाहिए। हदीस किससे मरवी है ये तो पता हो बाबा हमें, सिर्फ हुजूर का नाम लिया हुजूर नहीं ऐसे याद होती है। उन्हें ऐसे याद नहीं थी 1 लाख जो बताई है मैंने तुम्हें, अरे वो तो ज्यादा याद थी 1 लाख तो ऐसे थी जैसे कुल अल्लाह शरीफ। उनको इस तरह से याद थी कि मैंने ये हदीस फलां से सुनी, उन्होंने फलां से, उन्होंने उनसे, उन्होंने उनसे, उन्होंने हुजूर से। और जिस जिसके भी नाम आते थे ना उनकी डेट ऑफ बर्थ, कब इंतकाल हुआ ये भी, कैसे थे ये भी, सुन्नी थे बिदती थे। अच्छा वो सब सुन्नी थे तो उसके बाद हाफजा कैसा था, अदालत में कोई कमी तो नहीं थी, कोई नक्स तो नहीं था, पूरा बायोडेटा मालूम होता था। यार ये खुदा के चुने हुए बंदे थे, अल्लाह जिससे चाहता है दीन का काम ले लेता है। मेरे उस्ताद खैरुल अस्किया खुदाई कसम कदम बोसी को जी चाहता है हजरत, शफकतों के पैकर मोहब्बतों के सागर, वक्त में अल्लाह ने कैसी बरकत दी है। शारे बुखारी ने हजरत के बारे में लिखा है मिज़बाही साहब क़िबला के रज़वियात पर मेरे इल्म में हजरत से ज्यादा कोई जानकार नहीं है। सुभानअल्लाह जिंदाबाद। मुमतार के आईने में पढ़िए जद्दुल आला हजरत की किताब है इमाम अहमद रज़ा जद्दुल मुमतार के आईने में, अपने मिज़बाही साहब के बारे में। बड़े बड़ों की टोपियां नीचे को आ जाती है मिज़बाही साहब का इल्म देखकर, बेशक जिंदाबाद। इसमें कोई मुबालगा नहीं है। अल्लाह मैं कह रहा था अल्लाह जिसको चाहता है दीन के काम के लिए चुन लेता है। इन्हीं को देख के अंदाजा ये होता है कि जब हमारे मिज़बाही साहब का ये आलम है तो हुजूर हाफिज़े मिल्लत के इल्म का आलम क्या होगा। सुभान अल्लाह। और आगे बढ़ के रहो तो हुजूर सदरु शरिया के इल्म का आलम क्या होगा। नहीं बोलोगे हाथ उठा के यार सुभान अल्लाह। आप पढ़े लिखे लोग हो तो मैं गुफ्तगू भी वैसी ही करूंगा ना यार। हम लोग तो जैसा मजमा देखते हैं वैसे ही बोलना पड़ता है मुक्तज़ा हाल के हिसाब से। अब आप लोग ऐसे तो हो नहीं जो उसी हिसाब से जो आप लोग समझ रहे हो, इसलिए मैंने ये गुफ्तगू शुरू की है। सदरु शरिया का आलम क्या होगा और आगे बढ़ो तो मेरे इमाम अहमद रजा का आलम क्या होगा। प्रोफेसर मसूद अली रहमान ने हजरत की किताब पर जो तकदीम लिखी है तो उसमें लिखा है कि आला हजरत से पूछा गया कि इल्मे हदीस की कितनी किताबें आपके मुताले में रहती हैं, कितनी किताबें। आला हजरत ने जो नाम गिनाना शुरू किए हैं फरमाते हैं मुसनद इमाम आजम, मुसनद शाफई, मुसनद अहमद इब्ने हम्बल, मुअत्ता इमाम मालिक, मुअत्ता इमाम मोहम्मद, फिर बुखारी, मुस्लिम, तिर्मिजी, सुनन अबू दाऊद, निसाई इब्ने माजा, मुंतका इब्ने जारूद, मुंतका इब्ने तैमिया जद, ये इब्ने तैमिया नहीं गुमराह इसका दादा, मुंतका इब्ने तैमिया जद, अमलुल यौमी वल लैला। इसके अलावा अल्लाह आपका भला करे, आप कहते हैं आपने फरमाया खसाई से कुबरा अल-मुअजमुल औसत मौजमे कबीर। आला हजरत कहते हैं फकीर के मुताले में हदीस की बयक वक्त, यानी बयक वक्त का मतलब यह है कि मेरी नजर में रहती है। अल्हम्दुलिल्लाह फकीर के मुताले में इल्मे हदीस की 50 से ज्यादा किताबें रहती है, 50 से ज्यादा। बताने का मकसद मोहम्मदाबाद वालों ये है कि किताबों से जुड़ जाओ, मोबाइल को छोड़ दो कुछ दिनों के लिए और पढ़ो भी मोबाइल पे तो किताबें पढ़ो। वैसे पीडीएफ में पढ़ नहीं पाते, किताबें खरीद के पढ़ना चाहिए। किताब के मुताले का शौक हो, जब से मेरी कौम ने किताबें छोड़ी हम आसमान से जमीन पे आ गए, आसमान की बुलंदियों से जमीन की पस्तियों में आ गए हम जब से हमने किताबें छोड़ी। वरना मेरी कौम में तो किताबों का ऐसा शौक था कि एक दौर में अमेरिका, यूरोप और दुनिया की बड़ी बड़ी जो आज तरक्की याफ्ता कौमें कहलाती हैं, ये इल्म हासिल करने के लिए किताबों से इल्म चुराने के लिए कुंदरुस जाया करती थी, कुर्तुबा जाया करती थी, वहां से कॉपी करके लाते थे और फिर उस इल्म से इन्होंने अपने अपने मुल्कों को कहां से कहां पहुंचा दिया। और हम लोग क्या हो गए आज, हमारी कौम को शौक ही नहीं है किताबें पढ़ने का। जलसों में हुल्लड़बाजी ज्यादा होती है अपने वहां जलसों में, इल्ला माशाल्लाह। आपके इलाके में तो फिर भी गनीमत है, काम की बातें ना सुनाना चाहते लोग ना सुनना चाहते। मुताले का शौक नहीं है हमारी कौम को, पढ़ने पढ़ाने का शौक नहीं। ये इमाम अलाउद्दीन हमदानी हैं, इंतकाल के बाद इनको कौम में देखा गया तो जन्नत के अंदर भी किताबों का मुताला कर रखा था। जन्नत के अंदर किताबों का मुताला। हजरत यहाँ भी मुताला,
और लाइब्रेरी बनी हुई बड़ी खूबसूरत। अब कितनी खूबसूरत थी भैया वो तो ख्वाब देखने वाला जाना है, उसका तसव्वुर हमें और आपको कहां आ सकता है। कहता कि दाहिनी तरफ किताबें, बाईं तरफ किताबें, ऊपर किताबें और टेबल बड़ा खूबसूरत, किताबें पढ़ रहे हैं। इमाम अलाउद्दीन आप, इमाम अबुल औला नाम है इनका, अबुल औला आप, दुनिया में भी किताबें यहाँ भी किताबें। कहने लगे जब मरज़े विसाल में था तो रब से यही दुआ करता था, मालिक जिंदगी भर किताबें पढ़ी हैं मैंने, ऐसा ना हो मेरा सांस टूट जाए और किताबों से रिश्ता छूट जाए। मालिक दम टूट जाए, दम निकल जाए, रूह निकल जाए, मगर किताबों से रिश्ता खत्म नहीं होना चाहिए। अल्लाह ने उनकी ये दुआ कबूल फरमाई और बाद वफात भी अल्लाह ने उनके मुताले का इंतजाम फरमा दिया अपने कर्म से। इसको कहते हैं शौक इल्म का। इमाम मोहम्मद इमाम आजम के शागिर्द, ऐसा मुताला था और इतना शौक था किताबें पढ़ने का कि एक फन की किताब पढ़ते फिर दूसरे फन की किताब पढ़ते। अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक तो घर से निकलते ही नहीं थे, और हमारी कौम का क्या हाल है। आज हमारे सामने असलाफ का नमूना मिसबाही साहब की जात मौजूद है कि सुबह मुताले में, शाम मुताले में, दोपहर मुताले में, रात मुताले में जरूरत से ज्यादा हजरत बात ही नहीं करते। जितनी जरूरत है बस उतनी उसी कदर गुफ्तगू करते हैं और बाकी सारा वक्त मुताले को देते हैं। और किताबें पढ़ो तो लगता है कि मिसबाही साहब के इल्म का पाया किस कदर बुलंद है। जोर झूम के बोलो सुभान अल्लाह। आपकी तदवीन कुरान पढ़िए, सीना चौड़ा हो जाए। तनकीदाते मौजजात का, तनकीदे मौजजात का इल्मी मुहासबा पढ़िए हजरत की किताब। इमाम अहमद रजा जद्दुल मुमतार के आईने में हैं सैकड़ों मजामीन पढ़िए, किताबें पढ़िए, कलेजा ठंडा हो जाएगा। मेरे कहने का मकसद ये है, अपनी नस्लों के हाथों में कलम देने की कोशिश करो, इनको जहालतों से निकालो, इनके हाथों में कलम दो। मैं ये चाहता हूँ तुम्हारा बेटा आलिम दीन भी हो, अपने वक्त का फकीह भी हो, हाफिज कुरान भी हो, और मेरा रब करम फरमाए तो तुम्हारा बेटा जज की कुर्सी पे बैठ करके इंसाफ का कलम चला रहा हो, मजलूम को इंसाफ दिला रहा हो, तुम्हारा बेटा लॉयर भी बने, तुम्हारा बेटा एडवोकेट बने। मेरे साथियों अगर तुम संघर्ष करोगे, मेहनत करोगे, कोशिश करोगे तो यकीनन एक दिन वो आएगा कि तुम्हारी नस्लें इंसाफ का कलम चलाती हुई नजर आएंगी और ना इंसाफी का गला घोटते हुए नजर आएंगी। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। इल्म खुद को मनवा लेता है। नीट का इम्तिहान निकाला मोहम्मद शुएब नामी लड़के ने, कोटा का था, सबसे टॉप आया। दुनिया का मीडिया छुपा सकता है इस खबर को, सबने चलाया। इल्म की बुनियाद पे संघर्ष की राह जो चलता है, हालात वही बदलता है। जिसने रातों से जंग जीती है सूरज बनकर जरूर निकलता है। मोहम्मदाबाद वालों से बस यही कहूंगा हजरत मैं तो, कि जो चल रहा है इल्म का माहौल इसमें इजाफा करो। जो मालदार लोग हैं मोहम्मदाबाद वालों, सरमाया खर्च करो तो मिल्लत की भलाई के लिए, एजुकेशन के लिए। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो बड़े माइंडेड हैं, इंटेलिजेंट हैं, उन पे तवज्जो दी जाए, उनकी बैकिंग की जाए, उन पे सरमाया लगाया जाए तो कौम का नाम रोशन करेंगे, शहर का नाम रोशन करेंगे। मगर इसलिए नहीं पढ़ पा रहे कि सरमाया नहीं, दौलत नहीं, फीस जमा करने को पैसा नहीं। गोद ले लो उन बच्चों को और उनसे कहो बेटा मेहनत करना तुम्हारा काम है, दौलत खर्च करना हमारा काम है। उनकी उंगली पकड़ के तो चलो, वरना पैसा याशियों में लुटाने से। वो किसी ने जुमला कहा है ना कि मुसलमानों की मालदारी देखना हो तो शादियां देखो इनके वहां पे, सगाइयां देखो इनके वहां पे। मुसलमानों में मालदारी देखना हो तो, गरीबी देखना हो तो इनके इदारे देख लो। इतने मदरसों में तनख्वाहें भी नहीं अदा कर पाते मुंतजिमीन, हर साल कर्जे में चला जाता मदरसा, और उलमा चले जाएं चौखटों पे। हालांकि आना खुद चाहिए था मगर उलमा खुद चले गए, अपनी इज्जत नस्ब बालाए ताक रखकर, और हाफिज मिल्लत का वो इश्क निगाहों के सामने रखकर कि दीन के नाम पे जबान खोलने से इज्जत कम नहीं होती है बल्कि बढ़ जाती है। चले गए। अरे तो हजरत चाय तो छोड़ो, दरवाजा बंद करके ऊपर बालकनी से कूद गया, दूसरी तरफ को भाग गया। अरे ये तो हर साल आ जाते हैं। अरे मैं कहता हूँ गुड़ न दो, गुड़ जैसी बोली तो दे दो। वो चौखट पे आए हैं, चाहिए भैया तो पिला दो, भैया पनिया वनिया तो खिला दो उनको। उलमा पे खर्च करने पे, मदारिस पे खर्च करने पे हमारी कौम को मौत आती है।
सब नहीं, सब ऐसे होंगे तो फिर मदरसे कैसे चलेंगे। मगर जो है अपना पैसा बच्चों के भविष्य के लिए लगाओ, ये मैं तुमसे कहना चाह रहा हूँ। इमाम अबू ज़ुरा, 1 लाख हदीसें तो इस तरह याद जो मैंने तुम्हें बताया, इनके चाहने वाले ने किसी से बहस करते हुए बहस में ये बात कह दी कि मेरे शेख अबू ज़ुरा को 1 लाख हदीसें याद हैं। वो सामने वाला मना कर रहा था, और 1 लाख कैसे होंगी, 10,000 फिर 20 फिर 30 फिर 40 फिर 50 फिर 60 70 80 90 100,000 1 लाख याद है, नहीं होंगी यार, करके है याद कर नहीं होंगी। कहने लगा अगर नहीं होंगी ना तो जा मेरी बीवी को तलाक पड़ जाए। अब तलाक की बात गुस्से में आदमी कहे तो देता, घर पे आए तो सोचने लगे यार अगर याद ना हुई तो, अगर किसी वजह से हजरत को याद ना हुई तो, अब इस बात की फिक्र ना थी कि याद है नहीं है, फिक्र इस बात की थी कि बीवी पे तलाक पड़ जाएगा। इसलिए कहता हूँ गुस्से में कभी भी बाद में आए, बड़ा मजाक उड़वा दिया मुसलमानों का इस तलाक वाले मसले ने। बाद में गए दारुल इफ्ता में, हजरत वो गुस्से में कहे बेटे में से इरादा तो नहीं था, तो पहले ही आ जाते मुफ्ती साहब के पास। मुफ्ती साहब ने पूछा वैसे दी कितनी है तलाकें, हजरत ऐसे तो गिनती नहीं की मगर कई दफा दे दी थी। अरे पहले जाते ना वो तलाके हसन बताते, तलाके हसन बताते, तलाके मुगल्लजा से बचाते, तलाके मुगल्लजा देकर के आए हो तो क्या रास्ता निकलेगा। अब वो गुस्से में मारा हुआ कसम खा ली, दौड़े दौड़े इमाम अबू ज़ुरा के पास गए, कहने लगे हुजूर आपकी मोहब्बत में मेरी ज़बान से ये जुमला निकल गया है कि अगर आपको 1 लाख हदीसें याद नहीं हुई तो मेरी बीवी पर तलाक पड़ जाएगी। उन्होंने कहा बेटा बहस तो नहीं करना चाहिए, आइंदा मत करना, मगर तू घबरा नहीं, तेरी बीवी पर तलाक नहीं पड़ेगी, इसलिए कि अल्हम्दुलिल्लाह इस खाकसार को रब के करम से 2 लाख हदीसें याद है। हाथ उठा के बोलो, बार बार नहीं बुलवाऊंगा, बोलो जरा जोर से सुभान अल्लाह। आधी रोटी खाएंगे बच्चों को, आवाज आए बच्चों को, आधी रोटी खाएंगे बच्चों को 2 लाख। ये अबू ज़ुरा इमाम जलालुद्दीन सुयूती अल-मुतवफ़ा 911 हिजरी शरह सुदूर के अंदर लिखते हैं, इमाम अबू ज़ुरा को इंतकाल के बाद फार्म में देखा तो आसमान पर फरिश्तों को नमाज पढ़ा रहे हैं। देख रहे हो इल्म की कदर, दौलत वाला क्या है जब तक दुनिया में तभी तक तो है, और तब तक भी क्या है हजरत, कितने दौलत वाले तो ऐसे हैं कि मजदूर बेचारे फुटपाथ पे अखबार बिछा के सो जाते हैं, ये बगैर नींद के, बगैर नींद की गोली खाई इन्हें नींद ही नहीं आती, इन्हें सुकून कहाँ है। अरे इससे तो हमारा वो मजदूर बढ़िया जिसने दिन भर मेहनत की है और रात में आके सो जाता है फुटपाथ पे अखबार बिछाकर, मुफलिस कभी नींद की गोली नहीं खाता। वाह वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बड़ी अच्छी शायरी करते हैं वैसे भाई, फिलवती शायर भी है माशाल्लाह। एक शेर में कहा था, एक शेर में कहा था वो मेरे ही खिलाफ हो गया। वो एक बात मैं कहूं कैसे भाई, ये भारत के तन्हा साथ नाज़िल होंगे जो पूरे आगे, अल्हम्दुलिल्लाह से निजामी से हुए पढ़ा माशाल्लाह। मैंने वो शेर कहा कि सो जाता है फुटपाथ पे अखबार बिछा कर, मुफलिस कभी नींद की गोली नहीं खाता, मालदार को दुनिया में भी चैन से नींद नहीं आती, और इल्म वाला वो है किताबें पढ़ पढ़ के सो जाता है, और सोता है तब भी ख्वाबों में किताबों ही को पढ़ता रहता है, वो दुनिया से जग जाता है तब भी कान अल्लाह की सदाएं बुलंद करता हुआ जाता है। जिंदाबाद जिंदाबाद। पहली दफा हूँ मुझे, चूंकि असाज़ा से पहली मुलाकात है तो मैं सबके अस्माए गिरामी से वाकिफ नहीं हूँ, मगर जो जिस जगह है वो आफ्ताब है, मेरे लिए सब बुलंद है, मौला ताला सबके इल्म में उम्र में फजल में खूब बरकतें अता फरमा। आसमान पर फरिश्तों को नमाज पढ़ा रहे हैं, अल्लाह अल्लाह। पूछने वाले ने पूछा कि अल्लाह ने आपको ये रुतबा क्यों अता फरमाया, कहने लगे हुजूर की हदीसें लाखों की तादाद में लिखी हैं, जब जब भी हुजूर का नाम आया है मैंने मुस्कुरा के दुरूद व सलाम गुनगुनाया है। जरा झूम के बोलो, अल्लाह ताला ने मुझे उसी की बरकत से ये शर्फ अता फरमाया है। तो हम भी और आप भी झूम के क्या पढ़ते हैं, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शमे बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम। यही अबू ज़ुरा सुनो, इल्म क्या होता है सुनो भाइयों, हम और आप क्या हैं यार, हम तो फोटो कॉपी हैं, ओरिजिनल उलमा की तो शान ही अलग होती है।
इनका नजा का वक्त दम चल रहा है, दिल की धड़कनें बंद होने वाली है, नब्ज़े हस्ती खामोश होने वाली है। इमाम अबू ज़ुरआ के आस पास उलमा फुकहा मुहद्दिसीन तशरीफ फरमा है, उनमें एक नाम अबू हातिम राजी का भी है जो इनके रिश्तेदार भी होते हैं, ये भी बड़े अजीम मुहद्दिस हैं। अब वहां दम चलते वक्त इसको सुनो जरा तवज्जो के साथ, देखो अल्लाह वालों की शान क्या होती है। दम निकलते वक्त सारे उलमा और फुकहा मुहद्दिसीन ये चाहते हैं कि अबू ज़ुरआ नज़ा का वक्त है, आप कलमा पढ़िए, मगर उनको कलमा याद नहीं आ रहा है। अल्लाह की मशीयत है, अल्लाह कुछ दिखाना चाहता है, कलमा याद नहीं आ रहा। अब सब सोच रहे हैं कि जिंदगी भर औरों से कहते रहे नज़ा के वक्त कलमा पढ़ो, और आज खुद को कलमा याद नहीं आ रहा। अरे नज़ा के वक्त क्या पढ़ना चाहिए, जोर से बोलो क्या पढ़ना चाहिए भाइयों, और उनको याद नहीं आ रहा कलमा शरीफ। तो अबू हातिम राजी ने या किसी दूसरे मुहद्दिस ने जो करीब में बैठ, इसलिए दोस्त भी अच्छे बनाओ ताकि यहाँ भी काम आए और वहाँ पर भी काम आए। वाह वाह वाह, वो जो बैठे हुए थे आपके तलामेज़ा और आपके साथी, उनमें से किसी ने गालिबन अबू हातिम राजी ने कहा, ऐसा करो जिस हदीस में हुजूर पाक ने कलमा तैयबा का जिक्र किया है बवक्ते नज़ा, उस हदीस की सनद पढ़ दो, तुम सनद पढ़ोगे अल्लामा को कलमा याद आ जाएगा। वाह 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 वाह, क्या पढ़ो सनद, ये हदीस कैसे पहुंची। तो इसी तरह किसी शागिर्द ने या आपके किसी साथी ने पढ़ा और क्या पढ़ा सनद, हद्दसना दुहाक इब्नुल मुखल्लद عن عبد الحميد عن جعفر عن عبد الحميد ابن جعفر عن صالح, ये पढ़ा यानी सनद पढ़ी कि ये हदीस हम तक पहुंची ज़हाक इब्ने मुखल्लद के जरिए, ज़हाक इब्ने मुखल्लद तक पहुंची अब्दुल हमीद बिन जाफर के जरिए, अब्दुल हमीद तक पहुंची सालेह के जरिए। ये जब नाम लिए जिनका दम चल रहा है अबू ज़ुरआ, जिनकी जबान पे कलमा नहीं आ रहा है, मगर हदीस का ज़ौक और मुस्तफा की हदीसों का शौक देखिए कि जैसे ही फन्ने हदीस शुरू हुआ, सामने वाले ने सनद पढ़ी नज़ा का वक्त है, हजरत अबू ज़ुरआ के लब खुल गए, खुदा ने उनकी शशाने मुहद्दसाना दिखा दी, और हदीस में अल्लाह ने उनको जो महारत दी थी, सनद हदीस में अल्लाह ने जो उनको यद तूला दिया था, उसका रब ने उनके जरिए मुजाहरा करा दिया, दुनिया ने देख लिया कि जब सामने वाला पढ़ रहा है कि ये हदीस हम तक पहुंची ज़हाक इब्ने मुखल्लद के जरिए, ज़हाक इब्ने मुखल्लद तक पहुंची अब्दुल हमीद बिन जाफर के जरिए, अब्दुल हमीद तक पहुंची सालेह के जरिए, तो हजरत अबू ज़ुरआ बोल पड़े कि सालेह तक पहुंची कसीर इब्ने मुर्रा के जरिए, कसीर इब्ने मुर्रा तक पहुंची मुआज़ इब्ने जबल के जरिए, और मुआज़ इब्ने जबल तक पहुंची हुजूर के जरिए। हुजूर ने फरमाया मन काना आखिरु कलामिही ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल जन्नत जिंदाबाद जिंदाबाद, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, जिंदाबाद, नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, खुतबाए अहले सुन्नत, अल्लामा तौसीफ साहब क़िबला, जलसे दस्तारबंदी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। यार कैसा शौक था कि कलमा याद नहीं आ रहा था, मगर उसने सनद पढ़ी तो सनद भी सुना दी, कलमा भी सुना दिया, और पूरा पढ़ा, तब जाकर के दुनिया को कहा अलविदा, दुआओं में याद रखना जा रहा हूँ, सुभान अल्लाह, उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा खैर से काम, लिल्लाहि हम्द में दुनिया से मुसलमान, माशाल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद। सब ऐसे ही आते हैं उनकी लाखों, सिर्फ नाम पता नहीं होते थे, ज़हाक इब्ने मुखल्लद कहाँ पैदा हुए, कितने दिनों दुनिया में रहे, अकीदा कैसा था, हाफ़ज़ा कैसा था, मिजाज कैसा था, अब्दुल हमीद का मिजाज कैसा था, सालेह का मिजाज कैसा था, कसीर इब्ने मुर्रा का मिजाज कैसा था, मुआज़ इब्ने जबल तो सहाबी अल्हम्दुलिल्लाह, वो तो आदिल है ही, तमाम सहाबा आदिल है, जरा झूम के नहीं बोलोगे सुभान अल्लाह, और मचल के नहीं बोलोगे सुभान अल्लाह, यानी कितना शौक था, समझ आ गई बात जो बताना चाह रहा हूँ, ऐसा शौक था, अरे उन्हीं उलमा फुकहा और मुहद्दिसीन के मेहनतों का समरा है कि हमारे घरों में काल अल्लाह काल रसूल की सदाएं बुलंद हो रही है, जिंदाबाद जिंदाबाद सुभान अल्लाह।
इन्हीं फुकहाए किराम की मेहनतें हैं कि हमारे घरों में कुरान मजीद की तिलावत की आवाजें बुलंद होती हैं। भाइयों मेरी बात समझ आ रही है आप सब लोगों को, जरा बोलिए समझ आ रही है कि नहीं। एक शेर सुना दूं इजाजत हो तो। हर लफ्ज को सीने में बसा लो तो बने हैं बात, हर लफ्ज को सीने में बसा लो तो बने हैं बात, ताकों में सजाने को ये कुरान नहीं है, सामान तिजारत मेरा ईमान नहीं है, हर दर पे झुके सर ये मेरी शान नहीं। हमने तो समंदर में भी, अरे हमारे बुजुर्गों ने, हमने तो समंदर, हमने तो समंदर में भी रस्ते निकले, हमने तो समंदर में भी रस्ते हैं निकाले, यूं हमको मिटाना कोई आसान। जिंदाबाद जिंदाबाद। हमने पढ़ो सारे लोग, हमने तो समंदर में भी रस्ते हैं निकाले, पढ़ो हमने तो समंदर में भी रस्ते हैं निकाले, यूं हमको मिटाना कोई आसान नहीं है। और मोहम्मदाबाद वाले मुबारकपुर वाले ये सब मेरे मादर इल्मी है ना, तो इसलिए ये शेर तो तुम्हारे लिए जरूर पढ़ूंगा। अल्लाह मेरे रिज़्क की बरकत ना चली जाए, अल्लाह मेरे रिज़्क की बरकत ना चली जाए, तो रोज से घर में कोई मेहमान नहीं, दो रोज से घर में कोई मेहमान। जिंदाबाद जिंदाबाद। तो भैया टाइम भी हो गया, तकरीर का बारिश भी हो गई, सब काम बढ़िया हो गया माशाल्लाह, हैं अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। अरे बारान रहमत का नुजूल होना जलसा कबूल होने की निशानी है। बेशक बेशक जिंदाबाद जिंदाबाद। और मेरे लिए तो सबसे बड़ी सआदत ये है कि मेरे उस्तादों के भी उस्ताद और खुद मेरे उस्ताद मुशफिक मेहरबान खैरुल अस्किया अल्लामा मोहम्मद अहमद मिसबाही हफिजहुल्लाह के उस इदारे में आज अल्लाह ने गुफ्तगू की सआदत अता फरमाई, जिस इदारे को हजरत ने अपनी मेहनत से सींच करके चमन बनाया है। तो इसलिए तो मुझे और ज्यादा खुशी है, अगर परमिशन का मामला ना होता ना तकरीर 4 बजे तक होती है। और जो मुझे सुनते हैं जानते हैं मुझे कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, 2 घंटा 3 घंटा जब रब का करम होता है तो फिर घड़ी देखने का नंबर कहाँ आता है, फिर तो सुहानी घड़ी देखने का नंबर आता है। मगर भैया हम कानून वाले लोग हैं, और कैसर भाई ने भी पीछे से इशारा कर दिया, ये मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, और अल्लामा हारून साहब कुबला मिसबाही मेरे बड़े भाई, बड़ा उम्दा खिताब हजरत ने फरमाया। बहुत कामयाब प्रोग्राम हो गया, आखिर में जाते हुए फिर ये नारा लगाऊंगा कि आधी रोटी खाएंगे बच्चों को, इतनी आहिस्ता आवाज में बोलोगे बच्चों को, बस यही मेरी तकरीर का पैगाम था। बस आखिर में ये इमाम शाज़ली का ख्वाब, फिर तकरीर खत्म करता हूँ। हुजूर के बाद कोई नबी तो नहीं आएगा ना, अकीदा है सारे लोगों का, हाथ उठा के बोलो ताजदारे खत्मे नबुव्वत जिंदाबाद, ताजदारे खत्मे नबुव्वत जिंदाबाद, ताजदारे खत्मे नबुव्वत जिंदाबाद जिंदाबाद। जिल्ली अक्सी फला फला कुछ नहीं, नबुव्वत का दरवाजा बंद, कोई नबी नहीं, हुजूर आखिरी नबी, तो फिर उम्मत में ये दीन का काम कौन करेगा, कौन करेगा? खैरे उम्मत जो कहा अल्लाह ने, इसकी पहचान कौन कराएगा अमली तौर पर? उलमाए रब्बानी, जोर से बोलिए उलमाए, उलमाए हक, बेशक उलमाए सूबी होते हैं मगर दीन का काम करेंगे उलमाए हक। पिछली उम्मतों में जो काम अंबियाए किराम करते थे, अब इस नया यानी उलमाए किराम जो है अंबियाए किराम की नियाबत का फरीज अंजाम देंगे, ये कहना चाह रहा था। इमाम शाज़ली कहते हैं कि मैं मस्जिद अक्सा में सो रहा था, महवे ख्वाब था, और मेरी किस्मत का सितारा चमक गया, बंजर जमीन पे नूर की बरसात हो गई, ख्वाब में नबी से मुलाकात हो गई। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह।
बंदर जमीन पे नूर की बरसात हो गई। ख्वाब मैंने देखा हुजूर तशरीफ फरमा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नूह नजीउल्लाह भी है, उन्होंने नाम लिए बज़ाब्ता, इब्राहिम खलीलुल्लाह भी है, मूसा कलीमुल्लाह भी है, ईसा रूहुल्लाह भी है, और हुजूर जलवाबार हैं सबके इमाम तो हमारे हुजूर हैं इमामुल अंबिया। कहते हैं हजरत मूसा कलीमुल्लाह ने यही सवाल कर दिया, कहते हैं गोशे में मैं भी सुन रहा था, ख्वाब नहीं देख रहा हूँ सब। मूसा कलीमुल्लाह ने अर्ज किया अलैहिस्सलाम, या रसूल अल्लाह आपके उम्मत के उलमा में से किसी आलिम से मेरी मुलाकात कराइए, मैं देखना चाहता हूँ कि आपकी उम्मत का आलिम क्या मबलग इल्मी रखता है, कि आपकी उम्मत के उलमा काम करेंगे ना दीन का, जो बनी इसराइल के नबियों ने काम किया। बेशक नबुव्वत का दरवाजा बंद वो बहुत बड़ा मकाम होता है, मगर नियाबत का फरीजा अंजाम कौन देगा? उलमा। तो या रसूल अल्लाह ए अल्लाह के महबूब अपनी उम्मत के किसी आलिम से मेरी मुलाकात कराइए, मैं जरा इम्तिहान लेना चाहता हूँ, देखना चाहता हूँ कि आपकी उम्मत के आलिम में क्या क्वालिटी है। इमाम शाज़ली कहते हैं कि हुजूर पाक ने मूसा कलीमुल्लाह के सामने जिसको पेश किया, नाम सुनो कलेजे पे ठंडक पड़ेगी, उसका नाम है इमाम गज़ाली। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद। सुभान अल्लाह मतलब अल्लाह पाक है। हजरत इमाम गज़ाली अल मुतवफ़ा 505 हिजरी मूसा कलीमुल्लाह की बारगाह में अदब के साथ खड़े थे, कोई इधर यूं निगाहें झुकी हुई हैं। मूसा कलीमुल्लाह ने कहा बेटा कोई सवाल करूं? आपने फरमाया जी, का अपना नाम बताइए, नाम बताया, बात पूछी एक, जवाब दिए दस। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इतनी आयशा से बोलते हैं मोहम्मदाबाद वाले, वो भी इतनी प्यारी बात पर मुस्कुरा के बोलो या रसूल अल्लाह। कैसर भाई ये मजमा ऐसा है कि सुबह तक भी जलसा होता रहेगा, तो साथ तो नहीं छोड़ोगे मेरा, मगर अजीज उतना ही रखो कि दिल बहल जाए, अब इतना भी ना चाहो किसी का दम निकल जाए। चमन रहेगा फूल खिलेंगे, जिंदगी रही तो इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। इमाम गज़ाली ने कितने जवाब दिए? सवाल कितना था तो जवाब कितना होना चाहिए था, और दिए कितने? मूसा कलीमुल्लाह, बेटा ये तो बताओ, एक बात पूछी, जवाब दस। इमाम गज़ाली ने कहा हुजूर कुछ अर्ज करूं इजाजत हो तो? मेरे हुजूर मुस्कुरा रहे हैं, मेरा गुलाम कितना प्यारा जवाब दे रहा है, हुजूर के लबों पे मुस्कुराहटों के गुलाब खिल रहे हैं, और हुजूर की निगाहें इमाम गज़ाली को देख रही हैं, जिस तरफ उठ गई दम में दम आ गया उस निगाहें इनायत तेरा को सलाम, जिसकी तस्कीन से रोते हुए हंस पड़े, मेरे हुजूर की निगाह और मुस्कुराहट जारी है। सुभान अल्लाह। इमाम गज़ाली ने कहा हुजूर कुछ अर्ज करूं मूसा कलीमुल्लाह अलैहि सलाम से? जी बेटा हाँ, मुझे बताओ से मैंने एक बात पूछी, तुमने जवाब दिया। इमाम गज़ाली ने कहा हुजूर अल्लाह ताला ने आपसे फरमाया वमा दिल का भी यमीनी का या मूसा। वाह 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 जिंदाबाद जिंदाबाद। ये तो समझ गए, समझे हुए थे, बस याद दिलाना था। ये हैं खानदान वाले और सामने हैं हिंदुस्तान वाले, ये भी उसी का हिस्सा हैं बेशक, मगर ये खानदान भी है, हिंदुस्तान के साथ साथ खानदान भी है। ये तो सब समझ गए, समझे हुए थे ही, तुम्हें समझना है वमा तिल सूरह तोहा की आयत, वमा तिल का भी यमीनी का या मूसा। हजरत इमाम गज़ाली को हुजूर दोबारा सुन रहे, इमाम गज़ाली को हुजूर ने पेश किया, जब उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह अपनी उम्मत के किसी आलिम से मुलाकात कराई, इमाम गज़ाली को पेश किया, उन्होंने एक सवाल किया, इमाम गज़ाली ने जवाब दिया दस, तो मूसा कलीमुल्लाह कहते हैं बेटा सवाल एक है तो जवाब भी एक होना चाहिए, ये क्या बात हो गई कि हमने एक बात पूछी और तुमने बता दी दस। तो मूसा कलीमुल्लाह से हजरत अलैहिस्सलाम इमाम गज़ाली ने अर्ज किया हुजूर अल्लाह ने यही तो फरमाया था वमा तिल का भी यमीनी का या मूसा, कहाँ फरमाया था? अल्लाह ने यही तो कहा था, तुम्हारे हाथ में क्या है? ये आसाया जवाब मुकम्मल। बेशक बेशक बेशक। आप ये फरमा देते हैं ये मेरे हाथ में आसा है, आसा मतलब डंडा, ये आसा है हाथ में, वैसे हाथ में आसा रखा करो, मूसा कलीमुल्लाह की सुन्नत है। सुभान अल्लाह
तवज्जो है आप लोगों के। मूसा कलीमुल्ला आपसे रब ने फरमाया वमा तिलका भी यमीनी का या मूसा, ए मूसा तुम्हारे तुम्हारे हाथ में क्या है? आप कह देते ही आसाया, ये मेरा आसा है, बात खत्म। अल्लाह ने एक बात फरमाई ना तो एक ही जवाब दे देते, मगर आपने कहा अतवक्कउ अलैहा वाहुशु बिहा अला गनमी वलिय फीहा मारिब उखरा, कि इससे मैं अपनी बकरी के लिए टहनियों से दरख्तों से पत्ते यानी उनका चारा गिराता हूँ, इस पे टेक भी लगा लेता हूँ और भी इसके काम है। ए मूसा कलीमुल्लाह अलैहि अलैका सलाम, आपको एक जवाब देना था, आपने भी तो कई जवाब दिए थे। मूसा कलीमुल्लाह ने कहा बेटा ये नहीं देखता कि गुफ्तगू किससे हो रही थी, कलाम किससे हो रहा था, मैं ये चाह रहा था कि ये गुफ्तगू जारी रहे खुदा के कलाम की तजल्ली से, मूसा का सीना मुनव्वर होता रहे, ये गुफ्तगू बढ़ती रहे ताकि खुदा से गुफ्तगू का सिलसिला दराज होता रहे। हजरत इमाम गजाली ने कहा हुजूर मेरा भी यही मामला है कि नबी से गुफ्तगू का सिलसिला बढ़ता रहे, इसलिए सवाल के जवाब दिए।